सो दोस्त मैं आज करने जा रहा हूँ मोटो ब्लॉगिंग, जो आप लोग को पहली बार करूँगा तो देखने में बहुत ही मज़ा आएगा। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। और मैं ये कमला बान का टूर करूँगा, क्योंकि कमला बान ही मेरे घर के आगे पड़ता है, तो सबसे पहले इसी पर ट्राई करेंगे। तो गाइस अपने घर से निकल रहा हूँ मैं, और घर से निकलते हुए ये सब जो देख सकते हैं मेरा कटघरा है। अभी बाहर का नज़ारा ऐसे ही प्यारा है अभी जो अभी निकल रहा है। और फ़ोन का कैमरा भी मेरा कैसा हो गया है मतलब पता ही नहीं चलता है। अगर ज़्यादा देर लगा के रखने पे कुछ इसी प्रकार से मतलब सीन आता है। तो मैं ठेंगा एक आदमी को थोड़ा सा लिफ्ट दिया था, तो उसी को छोड़ने आए थे ठेंगा, और यहाँ से हम रिटर्न जाएंगे। और हम कमला बान का हल्का सा वीडियो बनाने के लिए आए थे, ज़्यादा नहीं। तो यहाँ हम ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे, यहाँ से हम निकलते हैं। आ गए हैं हम अपना जहाँ मुझे आना था कमला बान पे। और यहाँ उतर के थोड़ा सा इधर उधर देखा, नज़ारा बहुत ही अच्छा लग रहा है दोनों साइड का, बहुत ही बेहतरीन। कि मेरा जो पहली बार मोटो ब्लॉगिंग कर रहा हूँ तो ऐसा एहसास हो रहा है कि सही ठीक ठाक रिकॉर्ड हो रहा है, ऐसी बात नहीं है। तो हम यहाँ से फिर चलेंगे घर, क्योंकि मुझे ज़्यादा समय नहीं है। मैं थोड़ा दिन मतलब आप लोग बोलिएगा कि अच्छा वीडियो बनता है तो आगे तक बनाएंगे, मोटो ब्लॉगिंग ही करेंगे। बल्कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं फिर घर की तरफ लौट रहा हूँ। और ये सब अभी जंगल था दोनों साइड, जो अभी है काट दिया है जंगल को, तो अभी नहीं है उतना जंगल। यहाँ पे एकदम साफ़ सुथरा है पूरा, देखने में बहुत ही मज़ा आ रहा था। तो वीडियो को बने रहिए। और ऐसे ही मजे लिए थोड़ा सा सॉन्ग लगाते हैं। और ये वाला रोड जो देख सकते हैं, इस पर यहाँ पे एक्सीडेंट वगैरह बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ मतलब तीनों साइड जाने आने के लिए रास्ता बना है, चौड़ाई कम है, बल्कि रास्ता बहुत ही पतला बना दिया है। चौड़ा और बनाना चाहिए। ढलान बहुत ही ऊंचा है, यहाँ से गाड़ी धड़कने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि ब्रेक पूरा दोनों आगे पीछे मार रहा हूँ, फिर भी गाड़ी घर से इधर नहीं रुकेगा। वो जो सामने में घर सब देख रहा है, वहाँ से पहले स्लो नहीं होता है गाड़ी। और देखिए कितना खड़ा बना दिया है बांध। चलिए ठीक है, ये हम ही लोग का बस्ती है और इसी बस्ती में हम रहते हैं अभी। तो बहुत ही नज़दीक में मेरा घर है। आज ज़्यादा मैं मोटो ब्लॉगिंग नहीं किया हूँ, ताकि मैं समय नहीं है, सोचता हूँ कभी कभी करूँ। बल्कि आप लोग सपोर्ट कीजिए आगे तक हमें और करने के लिए। तो चलिए, मेरा नज़दीक में ही घर है, पहुँचने वाला हूँ, घर के पास आ चुका हूँ। और एक कुर्सी बेचने वाला जा रहा है, जो देख सकते हैं मेरे घर के सामने से साइड, इससे कैसे बोलो। तो यही मेरा घर है, अब यहीं रुकूँगा मैं। तो सबसे पहले गाड़ी लगा लेता हूँ यहाँ पे। और हमारा अभी जो है ना यही सब टाट फड़क वाला घर है, मतलब खड़ का। तो ऐसे ही घास भूसे का घर है हमारा, ऐसी कोई बड़े आदमी नहीं हूँ मैं। तो गाड़ी भी बड़ा कठिन से लिया था। और ये कटघरा देख सकते हैं, इसको भी गिर गया था नीचे, तो इसको कैसे भी करके जो सही करके अपना, इसको कुछ रहता नहीं है, बल्कि उसे खुला खोल के दिखा देता हूँ। आप लोग कुछ नहीं है, कबूतर रखा था इसमें, और ऐसे कुछ नहीं है। चलो फिर चलते हैं, यहीं पे गाड़ी रहने दो, चलते हैं आंगन की ओर। और यही सब बकरी भी है मेरे पास 2 को, और यही सब। और आंगन का व्यू देख सकते हैं इस प्रकार। तो आंगन में अभी कोई नहीं मिलेगा, इसलिए वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो एक किशन है जो कबूतर को अपना जो है इधर उधर कर रहा है, देख सकते हैं 2 कबूतर उसी में रखता है। ये दुकान दिखाया आप लोग को, और मंदिर है मेरे घर आंगन में। चलिए ओसार पे जाते हैं, हमारा यही है। पक्का का घर अभी नहीं है, यही सब है। मोबाइल का कवर फेंका था, लाइट नहीं है, और यही सब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो पसंद आया तो